नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कफ खांसी की जानकारी दूंगा और इसके काजेज, सिम्टम और सबसे लास्ट में इसकी टॉप 5 होम्योपैथिक मेडिसिन भी बताऊंगा। दोस्तों, आप सबसे यह गुजारिश है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं इसी तरह से होम्योपैथिक मेडिसिन रिलेटेड, डिसीज रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कफ यानी खांसी के कारण। कौन कौन से कारण होते हैं कफ के। वैसे तो दोस्तों खांसी होने के बहुत सारे कारण होते हैं, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट जो कारण होते हैं वो इस प्रकार हैं। पहला कारण है दोस्तों वायरल इन्फेक्शन के कारण। दूसरा कारण है दोस्तों कोल्ड एंड फ्लू के कारण। तीसरा कारण है दोस्तों प्रदूषण और धूल मिट्टी से युक्त वातावरण के कारण। दोस्तों ये थे इसके कुछ इम्पोर्टेंट कारण। अब चलते हैं इसके लक्षण के तरफ। कौन कौन से लक्षण होते हैं खांसी के। यदि खांसी किसी इन्फेक्शन के कारण होती है तो लक्षण इस प्रकार हैं। नाक से पानी आना, शरीर में ठंड लगना, शरीर में दर्द महसूस होना, बलगम निकलना, खांसते खांसते उल्टी की इच्छा होना। खांसी आमतौर पर 3 प्रकार की होती है दोस्तों। पहला है ड्राई कफ यानी सूखी खांसी। तो सबसे पहले जान लेते हैं सूखी खांसी क्या होती है। ऐसा खांसी धूल मिट्टी या गले में कुछ फंस जाने के कारण होती है और यह थोड़े समय के लिए होती है। अगला है दोस्तों मॉइस्ट कफ यानी गीली खांसी या बलगम वाली खांसी। तो दोस्तों गीली खांसी के लक्षण जान लेते हैं। सांस लेने में घरघराहट की आवाज़ आना, खांसते खांसते मुंह से कफ निकलना, सीने में जकड़न और दर्द महसूस होना, सांस लेने में कठिनाई का अनुभव महसूस करना। अगली खांसी है दोस्तों कुकुर खांसी या वूपिंग कफ। तो दोस्तों इसके लक्षण भी जान लेते हैं। दोस्तों कुकुर खांसी में इस प्रकार लक्षण होती है मतलब इस तरह से खांसी आती है। इसे काली खांसी भी कहते हैं। यह रोग बोर्ड टेल पर ट्यूसिस नामक सूक्ष्मजीव के कारण होती है। दोस्तों अब चलते हैं इसके टॉप 5 होम्योपैथिक मेडिसिन की तरफ। कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है खांसी को समाप्त करने के लिए। तो सबसे पहली और सबसे इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों एकोनाइट 30। एकोनाइट 30 की पिक्चर आपको साइड में दिख ही रही है। अगर पेशेंट को ठंडी हवा या ठंड लगने से सूखी और बेहद जोर की खांसी आता हो, यानी बहुत तेज़ खांसी आता हो, तो एकोनाइट 30 बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। एकोनाइट 30 2 बूंद दिन में 3 से 4 बार डायरेक्टली लेना है। अगली मेडिसिन है दोस्तों ब्रायोनिया 30। ब्रायोनिया 30 की पिक्चर आपको साइड में दिख ही रही है। अगर पेशेंट को सिर दर्द के साथ साथ खांसी की प्रॉब्लम हो, हिलने डुलने या चलने फिरने से रोग बढ़े और पेशेंट को खांसी के साथ साथ प्यास अधिक लगती हो, तो ब्रायोनिया 30 बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। ब्रायोनिया 30 2 बूंद दिन में 3 बार डायरेक्टली टंग में लेना है। दोस्तों अगली मेडिसिन है दोस्तों एंटियम टार्ट 30। एंटियम टार्ट 30 की पिक्चर आपको साइड में दिख ही रही है। अगर लगातार पेशेंट को खांसी के साथ साथ ब्रोंकियल नलिकाएं बलगम से अधिक भरी रहती हैं, छाती में बलगम के कारण सांस लेने में गड़गड़ की आवाज़ आती हो, बलगम निकालना कठिन हो, तो ये दवा बलगम को निकालती है, खांसी की समस्या को ठीक करती है। ऐसे लक्षण मिलें तो एंटियम टार्ट 30 बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। एंटियम टार्ट 30 2 बूंद दिन में 3 से 4 बार डायरेक्टली टंग में लेना है। दोस्तों नंबर 4 मेडिसिन है दोस्तों इपिकाक 30। इपिकाक 30 की पिक्चर आपको साइड में दिख ही रही है। अगर पेशेंट को खांसी के साथ साथ वोमिटिंग हो, मतलब उल्टी हो, सांस लेते समय छाती से सीटी जैसी आवाज़ निकलती हो, तो इपिकाक 30 बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इपिकाक 30 2 बूंद दिन में 3 बार डायरेक्टली टंग में लेना है। दोस्तों सबसे लास्ट और नंबर 5वीं मेडिसिन है बेलाडोना 30। बेलाडोना 30 की पिक्चर आपको साइड में दिख ही रही है।
अगर पेशेंट को रात में दम घोटू खांसी हो, मतलब दम घोटने वाला खांसी हो, खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाए, खांसी के कारण सिर भारी हो जाए, तो बेलाडोना 30 बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। बेलाडोना 30 2 बूंद दिन में 3 से 4 बार डायरेक्टली टंग में लें। दोस्तों, सभी दवा ऑनलाइन या होम्योपैथिक शॉप पर आसानी से मिल जाएगी। लगभग सभी दवा की कीमत 1 सीसी का लगभग 100 रुपया पड़ता है। किसी का 100, किसी का 120, किसी का 80 रुपये जो पड़ेगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं इसी तरह से होम्योपैथिक मेडिसिन रिलेटेड, डिसीज़ रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ।